ये देखें जी, आज सुबह सुबह कटड़ियों को नहला रहे हैं। बहुत ही शानदार दृश्य है। ये देखें जी, ये भी पानी का जानवर है भाई, ज़रूर नहलाएं भैंसों को सुबह सुबह, गर्मी का टाइम आ गया है। ये देखिए लंबी कतार में समरसीबल मोटर है अपने पास में, उससे नहला रहे हैं अपने फार्म पे। और आज तैयारी है जी नासिक महाराष्ट्र के लिए इन कटड़ियों की। 15 कटड़ियाँ और एक बुल राज डेयरी फार्म से सेल होकर जा रहे हैं नासिक महाराष्ट्र में। आप भी संपर्क कर सकते हैं।